Welcome to Arvind Singh Academy, and I hope you are doing well. This is we are discussing on integration, and this is a lecture number 28. I hope you have already watched part 1 to part 27 before watching this part 28. And in this lecture, what we need to discuss is one of the different type of question, and this is a type, basically I can say a type of this question is, write x plus minus under root x square plus a square whole to the power n, or it can be integral dx like this, or it can be like dx upon x plus minus under root x square plus a square whole to the power n, or it can be like this also, that sum in numerator x plus minus under root x square plus a square whole to the power n divided by x square plus a square, that can be also possible, and dx. So all these type of questions can be solved by using one of the basic characteristics. If you see somewhere this type of question, then you need to do this x plus minus put. Substitution should be x plus minus under root x square plus a square is equal to z. And now you can calculate this. X square plus a square would be nothing else but x minus plus z, like this. And now you can square this two, and squaring you will be able to get it x square plus a square. Here this will be also x square plus z square plus minus or minus plus, you depending upon the situation, it will come 2xz. And therefore, in that case, x square would be cancels out, and more or less this will come in terms of z, and x will can be taken as alone, and now you can find dx, and then you can substitute it easily. So that is why I suggest this one, that 2xz would be z square minus x square, and depending upon this, x can be calculated, right now. Plus minus, this will be plus minus, and x is something z square minus a square upon 2z, and plus minus, then dx can be calculated, and thereafter we can proceed. So using this fact, aapko kuch sawal karne chahiye nahi? Ab aap sochoge aise hame kaise pata chalega ji ki kya karna tha aur kaise karna tha. To chaliye ek do sawal kar lete hain, ek do question karte hain, tab to pata chal jayega, hai na? So, एक दो क्वेश्चन करते हैं, घबराने की बात नहीं है, बड़ा ही इम्पोर्टेंट सा टाइप है, और इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको यही करना है, इसके सिवाय कुछ और नहीं करना है. तो सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सा कि ये जब हो x plus minus root under x square plus a square power n है, तो उसको ऐसे करना है कि इसी जो भी रूट के अंदर, जो ब्रैकेट के अंदर चीज हो, उसको ये z पुट कर लेना है, और फिर उसके बाद हमें x को z के टर्म्स में कन्वर्ट कर देना है, ताकि हम आसानी से dx कैलकुलेट कर सके. एक बार जब dx कैलकुलेट कर लिया, तो इसकी जगह पर हम वैल्यू z रख सकते हैं. तो z रख देंगे तो z का पावर n हो जाएगा, और z का पावर n का इंटीग्रेशन करना आसान होगा. इसलिए इस उम्मीद के साथ हम इस क्वेश्चन को इस तरह से प्रोसीड करेंगे, और उम्मीद है कि आपका उम्मीद पूरा होगा, ठीक है. और लेट अस सी, एक दो क्वेश्चन करके देखते हैं कि उम्मीद पूरा होता है कि उम्मीद अधूरा रह जाता है, है कि. सो द फर्स्ट क्वेश्चन आई एम गोइंग टू टेक ऑन टुडे इज इंटीग्रेशन ऑफ dx अपॉन व्हाट x plus x square plus ऐसे लिख देता हूँ अंडर रूट 1 plus x square, ठीक है, एंड होल टू द पावर n, ऐसा क्वेश्चन. ये a square x square है, a की जगह पर 1 है, ये सभी हो सकता है. तो हम इसे क्या करें, तो जैसा कि मैंने वादा किया है कि इसको सब्स्टिट्यूट करना चाहिए, क्या पुट x प्लस अंडर रूट 1 प्लस x स्क्वायर इज इक्वल टू z. इस क्वेश्चन में एक खास बात होती है, कंडीशन होता है कि an शुड नॉट बी इक्वल टू प्लस माइनस 1, राइट ना. 1 होगा तो आप तो सीधे रेशनलाइज कर दोगे, और माइनस 1 होगा तो ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है ना, तो आसानी से हो जाएगा, फिर भी कोई टेंशन नहीं है. तो ये जब तब लागू होगा जब n प्लस माइनस 1 नहीं होगा. So here this is a question given. Now what you can do, we can proceed this x minus z is equal to under root 1 plus x square. Squaring both the sides, what will we get squaring both the sides? तो क्या मिलेगा अगर squaring कर दोगे, तो ये मिल जाएगा कितना, ये मिलेगा x square plus z square plus minus 2xz minus
2xz is equal to 1 plus x square, cancels out, और ये हो गया 2xz is equal to, इधर आके plus हो गया, 1 इधर आके minus हो गया, z square minus 1, and x is equal to z square minus 1 divided by 2z, ये आ गया. Now you can calculate dx and thereafter you can calculate other things as well. तो dx calculate करते हैं पहले, ठीक है? X is equal to z square minus 2z. क्या हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि 1 by 2 बाहर ले लें और z square by z का मतलब z minus 1 by z, ऐसा भी लिख सकते हैं, है ना? तो ये भी लिख सकते हैं. तो x हमारा है z minus 1 by z और 1 by 2 के साथ, ऐसा है. तो हम dx क्या लिख सकते हैं? अब बताइए, dx लिखना होगा तो हम क्या लिख देंगे? 1 by 2 और z के रिस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा? z का डेरिवेटिव 1 plus 1 by z square dz, बोलिए, होगा 1 by z का. तो हम dx के बदले ये सारा चीज लिख सकते थे, तो जब लिख सकते थे तो लिख सकते हैं. तो इसलिए इंटीग्रेशन हो गया हमारा, क्या dx के बदले क्या लिखेंगे? dx के बदले अब हम लिख देंगे ये सारा चीज, और इसके बदले क्या लिखेंगे? z, z का पावर n. तो ये हो जाएगा 1 by 2 तो बाहर लिख सकते हैं, और ये लिख सकते हैं आप z square plus 1 upon z square dz upon z का पावर कितना? n, यानी z का पावर अब कितना हो जाएगा? n, right? तो इस तरीके से हमने अगर कर दिया, ये z है, z square, तो क्या हो जाएगा बताइए? ये हो जाएगा 1 by 2 z square plus 1 upon z का पावर n plus 2 dz. अब इसको अगर मैं कर दूं अलग अलग तो क्या हो जाएगा? 1 by 2 यहाँ पे 1 upon z का पावर n, z square upon z का पावर n, तो 2 से 2 कट जाएगा, plus 1 upon z का पावर n plus 2 dz. अब इसको इंटीग्रेट करना कोई मुश्किल काम नहीं है, ये तो कोई भी बच्चा भी कर देगा, और आप बच्चे हैं तो आप भी कर सकते हैं. z का पावर minus n dz, और यहाँ पे 1 by 2, चाहे 1 by 2 सबका ब्रैकेट में बाहर ही रहने दो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं. और यहाँ पे क्या हो जाएगा? z का पावर minus n minus 2 dz, है ना? ये इंटीग्रेशन हो गया. अब इसको आप कर सकते हैं क्या? z का पावर क्या होगा? 1 by 2 z का पावर इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो z का पावर क्या हो जाएगा? minus z minus n plus 1 upon minus n plus 1, minus n plus 1 upon minus n plus 1, और यहाँ पे z का पावर minus n minus 2 plus 1 upon minus n minus 2 plus 1 and plus c, ठीक है? तो ये हो जाएगा 1 by 2, और यहाँ से मिल जाएगा 1 upon n 1 minus n, right ना? n minus n plus 1 can be written as 1 minus n, 1 minus n, और z का पावर नीचे आके क्या हो जाएगा? n minus 1, z का पावर n minus 1 plus, यहां से मिल जाएगा plus minus minus, यहां minus n minus 1 रह जाएगा, बाहर अगर minus common ले लूं तो 1 upon n plus 1 रह जाएगा, ठीक है? और ये 1 upon z का पावर क्या मिल जाएगा? minus n minus 1, तो ये आके n plus 1, ठीक है ना? नीचे में plus c आंसर हो गया. तो ये आप लिख सकते हैं where z is equal to, सच्चाई तो आपको मालूम है कि z क्या है? x plus अंडर रूट 1 प्लस x स्क्वायर है, इसकी वैल्यू रख सकते हैं या ऐसे ही लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. तो इस तरह से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप कर सकते हैं. अब इसमें से आप चाहें तो कॉमन ले लीजिए z माइनस 1, फिर थोड़ा मल्टीप्लाई कर लीजिए, इट विल बी कमिंग मोर सिंपलेस्ट फॉर्म अदर देन दिस, ठीक है ना? आप इसमें से कर सकते हैं कि 1 अपॉन z माइनस 1 कॉमन ले लेंगे तो यहाँ 1 रह जाएगा, यहाँ z स्क्वायर रह जाएगा, z square के बदले फिर आप ये लिख सकते हैं x - z का इसका स्क्वायर, तो वो थोड़ा सिंपलीफाई हो जाएगा, बट इतनी जरूरत नहीं है, आपको इंटीग्रेशन से मतलब था, इंटीग्रेशन आपने कर दिया, आप खुश हो जाइए. दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, है ना? सो सेकंड क्वेश्चन फॉर टुडे इज dx upon x plus under root x square minus x plus 1, ऐसा कुछ क्वेश्चन हो तो ये भी उसी पैटर्न का क्वेश्चन है, पहचानिए आप इसको, ठीक है? क्या पुट करेंगे? पुट कर लेंगे वही x plus under root x square minus x plus 1 को z, तो क्या हो जाएगा? x minus z is equal to under root x square minus x plus 1, स्क्वायरिंग कर देंगे तो क्या मिल जाएगा?
स्क्वायरिंग करोगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स जेड प्लस जेड स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस वन। एक्स स्क्वायर कैंसिल्स आउट और यहाँ पे मिल जाएगा जेड स्क्वायर माइनस वन, जेड स्क्वायर माइनस वन, वन इधर आ गया और टू एक्स जेड इधर आ गया तो टू एक्स जेड प्लस माइनस एक्स राइट ना, तो ये मिल जाएगा एक्स माइनस एक्स पहले से इधर है, एक्स कॉमन ले लेंगे तो टू जेड माइनस वन इंटू एक्स इज इक्वल टू जेड स्क्वायर माइनस वन एंड नाउ एक्स कैन बी रिटन एज देयर फोर एक्स इज इक्वल टू जेड स्क्वायर माइनस वन अपॉन टू जेड माइनस वन, ये आ गया। तो डी एक्स अब निकालने की बारी आ गई, निकालेंगे डी एक्स। सो सिंस जेड इज इक्वल टू जेड स्क्वायर माइनस वन अपॉन टू जेड माइनस वन सो डी जेड सॉरी एक्स इज इक्वल टू, सो डी एक्स इज इक्वल टू वॉट आई कैन राइट दिस इज एक्स, सो डी एक्स इज इक्वल टू टू जेड माइनस वन, जेड स्क्वायर का डेरिवेटिव टू जेड माइनस जेड स्क्वायर माइनस वन एंड टू जेड का डेरिवेटिव टू डिवाइडेड बाई टू जेड माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये क्या मिल जाएगा, फोर जेड स्क्वायर माइनस टू जेड स्क्वायर प्लस टू मिल जाएगा डिवाइडेड बाई टू जेड माइनस वन का होल स्क्वायर और ये होगा फोर जेड स्क्वायर माइनस टू जेड स्क्वायर माइनस टू जेड प्लस टू डिवाइडेड बाई टू जेड माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा डी एक्स, ठीक है। अब देखते हैं क्या मिलता है, डी एक्स ये आ गया। सो नाउ यू कैन राइट इट लाइक दिस हियर डी जेड dx is equal to this, so integration would be here, what would be the integration, integration is equal to dx upon what was the integration x plus under root x square minus x plus 1 ये था। तो इसके बदले क्या लिख सकते हैं, dx के बदले तो ये लिख सकते हैं 2z square minus 2z plus 2 whole divided by 2z minus 1 का whole square और इसके बदले आपने क्या पुट किया है 1 बाई जेड डी जेड हो गया है ना। अब ये नीचे क्या हो गया पार्शियल फ्रैक्शन दैट कैन बी रिटन एज नाउ इसको लिख दीजिए 2z स्क्वायर माइनस 2z प्लस 2 होल डिवाइडेड बाई जेड इंटू 2z माइनस 1 का होल स्क्वायर दैट कैन बी रिटन एज a अपॉन जेड प्लस b अपॉन 2z माइनस 1 प्लस सी अपॉन टू जेड माइनस वन का होल स्क्वायर। और पार्शियल फ्रैक्शन में ए बी सी की वैल्यू निकालनी है तो ए की वैल्यू कैसे निकालोगे, आपको हमने बताया हुआ है जेड को जीरो पुट करेंगे, जेड को इसमें जीरो पुट करोगे, इसमें तो करना नहीं है, इसमें करेंगे तो ये क्या हो जाएगा जीरो माइनस वन का स्क्वायर वन और ऊपर में जेड ये जीरो हो गया तो टू बच गया, टू बाई वन टू आ गया तो ए इज इक्वल टू टू आ गया। अब बी की वैल्यू निकालनी है तो टू जेड माइनस वन को जीरो पुट कर देंगे यानी जेड को हाफ, तो इसमें तो रखेंगे नहीं, यहाँ नीचे मिल गया हाफ है ना और ऊपर में मिल गया कितना कैलकुलेट करें टू इंटू हाफ रखोगे तो वन बाई फोर एंड टू जेड का मतलब वन तो यहाँ वन प्लस टू, टू प्लस वन इज प्लस वन तो यहाँ मिल जाएगा प्लस वन है ना और यहाँ पे ये यह हो गया वन बाई टू तो वन प्लस वन बाई टू इज थ्री बाई टू ऊपर में आ गया और नीचे जेड के बदले आपने क्या रखा है हाफ टू जेड वन यानी जेड हाफ तो ऊपर मिल गया थ्री बाई टू और नीचे मिल गया वन बाई टू तो टू से टू कट जाएगा क्या बचेगा थ्री सो थ्री आएगा। बी की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, बी की वैल्यू आ गई थ्री और सी की अब निकालनी तो सी की कैसे निकालोगे जी, अगर इसका हम एलसीएम लें तो क्या आएगा एलसीएम लेने पर बताइए, ऊपर में एलसीएम लेने पर आएगा ये ऐसा कुछ, एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा ए टू बी थ्री आ चुका है ना, चलिए एक बार यहाँ लिख देता हूँ डिटेल में वरना नहीं समझ आएगा। ये इसको लिख दिया हमने 2z माइनस 2z प्लस 2 इज इक्वल टू a इंटू 2z माइनस 1 का होल स्क्वायर प्लस b इंटू z इंटू 2z माइनस 1 प्लस c इंटू z ये था। अब इसमें हमने रखा है तो एक आ गया क्या, a आ गया हमारा 2, b आ गया है 3 और c निकालना, तो c क्या होगा कांस्टेंट टर्म को इक्वेट कर दो, यहां से a का कोएफिशिएंट क्या मिलेगा कांस्टेंट मिलेगा, यहां से ए का कोएफिशिएंट 1 और यहाँ से कहीं कोई कांस्टेंट मिल ही नहीं रहा तो इसका मतलब ए जो हो गया 2 वो तो पहले ही निकल गया था। अब हमें सी निकालना है तो सी कैसे मिलेगा,
सी मिलेगा जेड के कोफिशियंट से, तो जेड का कोफिशियंट यहाँ से क्या मिलेगा बताइए, यहाँ से मिलेगा 2 × 4z, -4z, तो -4a यहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा -b और यहाँ से मिलेगा c, ये सब मिलेगा जेड का कोफिशियंट और इधर क्या है -2z का कोफिशियंट, तो इसको इक्वेट कर दें तो मिल जाएगा। अब a हमने 2 निकाल रखा है तो ये हो गया -8, b 3 निकाल रखा है तो -3 प्लस c इज इक्वल टू -2, यानी c इज इक्वल टू क्या हो गया, ये -11 इधर आके +11 होगा, +11 -2 इज इक्वल टू 9, तो c आ गया 9। आप आसानी से इसको इंटीग्रेशन बाय पार्ट आप कर सकते हैं एंड देयरफॉर इंटीग्रेशन ये आ गया i इज इक्वल टू क्या था हमारा इंटीग्रेशन 2z स्क्वायर, ध्यान से देखिए 2z स्क्वायर -2z प्लस 2, 2z स्क्वायर -2z प्लस 2 अपॉन जेड इंटू 2z माइनस 1 का होल स्क्वायर एंड दैट नाउ कैन बी रिटन एज a इज इक्वल टू 2 अपॉन जेड प्लस b दैट इज 3 अपॉन 2z माइनस 1 प्लस c दैट इज 9 अपॉन 2z माइनस 1 का होल स्क्वायर और dz, यानी ये हो गया 2 log z प्लस 3 बाई 2 log j 2z माइनस 1, नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव होना चाहिए, ऊपर 2 है नहीं तो 2 से डिवाइड और 2 से मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ पे -1/z, 1/x² का इंटीग्रेशन क्या होता है -1/x, तो ये हो गया और z के कोफिशियंट से डिवाइड हो गया तो प्लस c, अब z की वैल्यू रख देंगे आपका आंसर निकल जाएगा वेयर z इज इक्वल टू जेड क्या आपने पुट किया था x√(x²-x+1) ये आंसर ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ये तरीका है, इस तरीके के आधार पे हम इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए देखते हैं जो थोड़ा डिफरेंट टाइप का है। नाउ कंसीडर द अनदर टाइप ऑफ इंटीग्रेशन एंड दैट इज व्हाट नेक्स्ट टाइप ऑफ इंटीग्रेशन इज, आई कैन कंसीडर ये टाइप, नेक्स्ट टाइप ऑफ इंटीग्रेशन इज dx x टू द पावर m dx अपॉन a प्लस x प्लस b टू द पावर n वेयर m इज ए पॉजिटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर राइट, m इज ए पॉजिटिव इंटीजर। सो व्हाट टू डू इन दैट केस, यू नीड टू अज्यूम पुट ax प्लस b इज इक्वल टू t, लाइक दिस पुट ax प्लस b इज इक्वल टू t। For example, if I have a question like x to the power q upon 2x plus 1 to the power 2, like this, then what to do? It can be solved by using the division as well, but still, it will better to go ahead with this method. As per this assumptions, I can put this things inside bracket is equal to t. So 2x plus 1 is equal to t. That is x is equal to t minus 1/2 and therefore x cube can be written as what I can write x cube for, x cube can be written as 1/8 into t minus 1 the whole cube, right, that will come, okay, we will calculate it, and dx can be written as 1/2 dt, right. So now let me put this all values here and we will be able to get it that x cube that is 1/8 into t minus 1 whole cube, t minus 1 whole cube, whole divided by this is what t square, because we have assumed this as t, so this will be t square, you know, and t square, and in place of dx we can write half dt, so the thing will come like this way, that you can write this 1/2 into 1/8 is 1/16 and the things will come out like t cube minus 3t square plus 3t minus 1 whole divided by t square dt, and now this will come up like 1/16 t minus 3 plus 3/t minus 1/t square dt, and you know what we can now, t is equal to t square by 2 minus 3t plus 3 log t and 1/t square is minus 1/t, so it will be positive, and plus c, that will be answer, where c t is what, where t is equal to, we can write where t is equal to
where t is equal to what? 2x plus 1. I can put it here. There is no issue. You can do that. No issue. So that is what type of integration in which we can do that. Okay. Now consider the next type of question. And what is that? Try to understand. If there is integration, this is also a type and we can do that. If dx is equal to x to the power m and ax plus b to the power n, where m plus n is an integer but greater than 1, and m plus n must be greater than 1, then in that case what to do? In that case you need to put ax plus b is equal to dz, like this, or tx, right? Now tx you can put ax plus b is equal to t. Many people thought like how you could do that, ax plus b is equal to tx. Ye bhi x mein, bhi x mein assumption jo honi chahiye alag variable mein hona chahiye. Unke tasalli ke liye main chahun to bata dun ki isko aisa put kar liya humne. Aap ye samajh lijiye ki isko put kar liya, ab to koi dikkat wali baat nahi hai ki isko x is equal to t put kar liya. Ab isko differentiate karenge to kya hoga? Pehle x ki value nikal lete hain, फिर डिफरेंशिएट करते हैं, तो ये हो जाएगा ax plus b is equal to tx, और इस हिसाब से आप ax is equal to tx minus b और x is equal to tx minus b upon a लिख के फिर dx निकाल के और आगे कैलकुलेट कर सकते हैं. तो चलिए एक क्वेश्चन करके देखते हैं, ऐसे जबानी क्या बात किया जाए. एक क्वेश्चन करके देखते हैं, क्वेश्चन में कोई बुराई नहीं है. x square upon ये है x cube और ये है 3x minus 1 to the power 2, ऐसा क्वेश्चन. अब ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 3 plus 2 मिल करके 1 से ज्यादा है, 5 है, ऑफ कोर्स 1 से ज्यादा है, तो आप कर सकते हैं इस क्वेश्चन को बड़े ही आराम से. कैसे करेंगे? 3x plus 1 को आप पुट करेंगे. क्या पुट करेंगे? 3x plus 1 को पुट कर लिए, फिर इसी तरह से 3x minus 1 को पुट कर लेंगे tx, जैसा कि हमने बताया. तो ये हो जाएगा क्या? 3 minus t into x is equal to 1, or x is equal to 1 upon 3 minus t, or dx is equal to kya hoga? 1 upon 3 minus t ka whole square. Pehle minus hota hai, phir iska ek minus aayega, to plus ho jayega t. To ye likh denge. Ab is question ka integration likhne mein hame koi dikkat wali baat nazar nahi aati. What I can do is कि dt के बदले लिख सकते हैं dt upon 1 minus 3 minus t का whole square, और x के बदले लिख सकते हैं कितना? x cube here it will come up like 1 upon 3 minus t का whole cube, so that will come up here 1 upon 3 minus 1 upon t3 minus t का whole cube, एक रह जाएगा. और इसके बदले आपने क्या put किया है? t, तो tx, तो ये हो जाएगा tq x cube, right? tq x cube, 3x minus 1 को आप पुट कर देंगे tq x cube. So what will come? It means again x cube came and x cube was there, and what we have put here? 1 by tx cube पुट किया था, तो यहाँ पे भी वही आता है, x cube और x cube मिलके x6, तो बेहतर होगा कि इस x cube को यहाँ हटा के वही power 3 आएगा दोबारा, तो इसको हम क्या कर देंगे? Power 6. अब ये क्वेश्चन हो गया कुछ इस तरह का, और इसमें अब आप लिख सकते हैं इंटीग्रेशन इज इक्वल टू, ये स्क्वायर था, ये 6 है, कट के 4 बच जाएगा, 3 माइनस टी टू दी पावर 4 डिवाइडेड बाय टी क्यू और डी टी, ये रह गया हमारा क्वेश्चन. अब इसको आप क्या लिख सकते हैं? इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं 3 का पावर 4 इंटू क्या होता है, ये होता है 3 का पावर 4 माइनस 4 इंटू 3 का पावर क्यू इंटू टी, 3 का पावर क्यू टी, राइट, प्लस 6 इंटू 3 स्क्वायर टी स्क्वायर, राइट, माइनस 4 इंटू 3 टी का पावर क्यू प्लस टी का पावर 4 और होल डिवाइडेड बाय टी क्यू और डी टी. तो आप ये सिंपल हमने खोल दिया है इसको, ये हो गया 81 बाय, इफ आई डू इट सेपरेटली देन व्हाट विल हैपन, ये हो जाएगा 81 अपॉन टी क्यू, ठीक है, माइनस 327 4 से 108 अपॉन टी स्क्वायर, क्यों, एक टी से टी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे हो गया 96 54 अपॉन टी, और यहाँ पे मिल जाएगा 12 टी क्यू टी कैंसिल,
और यहाँ पे मिल जाएगा टी डी टी। अब आसानी से आप इंटीग्रेट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या आ जाएगा यहाँ पे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो, अब इसका इंटीग्रेशन आप करेंगे तो ये आ जाएगा 81, और ये टी का पावर ऊपर -3, -3 +1 -2, तो ये हो जाएगा डिवाइडेड बाई -2 और नीचे हो जाएगा टी स्क्वायर, राइट ना। यहाँ पे -1/t तो ये हो जाएगा +108/t, और यहाँ पे 54 log t, और यहाँ पे 12t, और यहाँ पे टी स्क्वायर बाई 2 + c। वेयर व्हाट इज टी, टी इज वेयर टी इज इक्वल टू, वेयर टी इज इक्वल टू, क्या टी पुट किया था हमने, टी यहाँ पे हमने पुट किया था टी इज इक्वल टू 3x - 1/x, 3x - 1/x, 3x - 1/x आंसर। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, और उम्मीद है कि इस तरीके से क्वेश्चन करने में कोई बुराई नहीं है, आपको समझ आ गया होगा। क्वेश्चंस किसी भी तरह का हो, उसको करने का एक तरीका, एक अप्रोच होना चाहिए। लंबाई देख के नहीं डरे कि क्वेश्चन बहुत लेंदी है, बहुत लंबा है, वो तो हम जानबूझ के कुछ कुछ ले रहे हैं। क्वेश्चंस के डाटा ऐसे सिंपलिस्ट हो सकते हैं करने पे, हम तो क्वेश्चन एट रैंडम ले रहे हैं, हमारे दिमाग में जो आ रहा है डाटा उस तरह से लिख रहे हैं, बट इसको सिंपल किया जा सकता है। आप मेथड समझिए, क्वेश्चन की लंबाई नहीं देखिए, मेथड आप समझ जाएंगे तो आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। और किसी भी तरह की क्वेश्चन आएगा तो आपको कम से कम ये देखने की जरूरत नहीं रहेगी कि हम क्वेश्चन करें कैसे, ठीक है ना। तो इस तरीके का आपको चीज समझ में आना चाहिए कि हमें क्वेश्चन का अप्रोच लेना कैसे है, और ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। आप इस तरह के क्वेश्चन को कैसे टिकल कर सकते हैं ये आपको आना चाहिए, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब माई चैनल, एंड गॉड ब्लेस, कीप वॉचिंग। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।